हेलो मिस्टर पठान, आपके लिए मैंने बहुत ही प्यारा सा एक प्यार मोहब्बत लव शायरी लेकर आया हूँ। ये शायरी सिर्फ आपके लिए। तो चलिए भी शायरी को स्टार्ट करते हैं कि मत पूछो मेरी जान कैसे गुजरता है हर पल तुम्हारे बिना। मत पूछो मेरी जान कैसे गुजरता है हर पल तुम्हारे बिना। कभी मिलने की हसरत तो कभी देखने की तमन्ना, कभी देखने की तमन्ना। कभी सुबह याद आते हो तो कभी शाम याद आते हो मेरी जान। कि कभी सुबह याद आते हो तो कभी शाम याद आते हो। कभी कभी इतना याद आते हो कि आईना हम देखते हो नजर तुम आते हो। कि आईना हम देखते हो नजर तुम आते हो। आई लव यू मेरी जान, आई लव यू।